सामने अभी फ्लोरा फाउंटेन है। I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. तो बेसिकली गाइस अभी हम आ गए हैं फ्लोरा फाउंटेन, और अभी क्या है ना, अभी एक नो एंट्री है, मतलब वन वे ही है। तो इसी वजह से मैं आपको उस साइड से एक अलग से शूट करके दिखाता हूँ कि कहाँ यहाँ पे कितना काम हुआ है नियर हुतात्मा चौक फ्लोरा फाउंटेन। तो ये देखिए दैट्स इट गाइस। तो ये है वो शॉट जो मैं कोलाबा से आते वक्त आपको नहीं दिखा सकता, इसी वजह से मुझे सेपरेटली ये शॉट शूट करना पड़ा, बिकॉज दिस इज़ अ वन वे। तो अभी मैं CST स्टेशन से चर्चगेट स्टेशन की तरफ जा रहा हूँ। ओके लेट्स गो। बाय द वे लुक एट दिस, इसमें काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन है अबाउट द मेट्रो लाइन, MMRC, JICA, that is Japan International Cooperation Agency, Maple and Larsen and Toubro. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा यहाँ पे फ्लोरा फाउंटेन में हम उधर से मैं आपको लेके गया और उतना वहाँ पे काम हुआ है। तो दोस्तों अभी हम जा रहे हैं टुवर्ड्स तालबा देवी एंड गिरगांव, विच इज़ कंसिडर्ड एज वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलेटेड प्लेसेस इन साउथ मुंबई। अभी ऐसे हम लोग पैरेलल ही जा रहे हैं वो मेट्रो के। दैट लाइन विल टेक अ लेफ़्ट, अभी लेफ़्ट वो ऐसे टर्न लेगी और इस तरफ से गुजरेगी। मैं आपको एग्जैक्टली बताऊंगा कि कहाँ से वो गुजरेगी। ये जो ग्राउंड है जो आप लेफ़्ट में देख रहे हो, वैसे तो अभी ये सारे बैरिकेड लगे हुए हैं, तो ये ग्राउंड के बॉर्डर पे वो मेट्रो लाइन टर्न होगी, इस तरफ से ऐसे टर्न होगी। एंड यहाँ पे अगर आप मुंबई आए हो कभी या मुंबई के हो तो यू विल नो दैट देयर इज दिस पाव भाजी स्टॉल्स एंड ऑल, ये सब वहाँ पे होते हैं। तो वो स्टॉल्स और ये जगह ये एग्जैक्टली नो पार्किंग का बोर्ड है ना, इसके नीचे दिस इज़ द जोन, दिस इज़ एग्जैक्टली हमारे नीचे, अभी मैं जिधर हूँ हमारे नीचे मेट्रो का टनल है। Broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it, and I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. मेट्रो सिनेमा। बाय द वे आप लोगों में से कितने लोग सिनेमा हॉल में गए हो लाइक लास्ट 2 years में मूवी देखने? इफ़ यू हैव गॉन देन प्लीज़ लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन, बिकॉज मैं सबसे बड़ा मूवी का फ़ैन हूँ, एंड नॉट वॉचिंग एट होम बट इन द थिएटर, मूवी सिनेमा थिएटर में। So now we are supposed to go from this side, yeah, right से। This is exactly the route that the train will take under the ground। ये जो मुंबई मेट्रो के 14 लाइन्स है, उसमें से सिर्फ एक ही लाइन ये अंडरग्राउंड है। मुझे ऐसा लगता है कि more than 50% of them needed to be underground। So anyways, keeping that aside, अभी ये यहाँ पे राइट में आप देख रहे हो, दिस इज़ द खियानी बेकरी। ये भी एक आइकॉनिक बेकरी है। So this is the रूट दैट द मेट्रो विल टेक। ये अभी हम जा रहे हैं ना, ये रास्ते के नीचे से जा रही है वो मेट्रो, और ये शॉप्स के नीचे से जा रही है। वी आर जस्ट राइट अबव इट। तो ये हम आ गए नियर द प्रिंसेस स्ट्रीट फ्लाईओवर। अभी लेफ़्ट में अगर आप जाओगे देयर बी प्रिंसेस स्ट्रीट फ्लाईओवर, तो हमको वहाँ नहीं जाना है, वी आर सपोज टू गो स्ट्रेट। तो ये देखिए अभी लेफ़्ट में दैट्स द प्रिंसेस स्ट्रीट फ्लाईओवर, एंड ये हम आ गए
मेट्रो के स्टेशन पे। तो दिस इज़ द कालबा देवी स्टेशन। ये देखिए यहाँ पे ऐसा यहाँ पे कंस्ट्रक्शन चल रहा है। एंड आप देख सकते हो कि ये दो बिल्डिंग्स के बीच में ये स्टेशन है। ये कैसा मतलब अनरियल, लाइक आई नेवर इमेजिन कि ऐसे कभी हो पाएगा। तो यहाँ पे ज़रूर कोई बिल्डिंग होती होगी, आई डोंट रिमेंबर। ऐसा है। ओके ये देखिए और एक थोड़ा सा एक जोन है। Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. एंड ऐसी जगह पर ये मेट्रो नीचे से जाएगी। अमेजिंग राइट। कोलाबा टू बांद्रा टू सीप्स। वाओ, आप ऐसे ऐसे एरियाज़ में से गुजर के जाओगे, प्लस आपको कोई ट्रैफिक का टेंशन नहीं, कुछ नहीं। कितना टाइम सेव होगा। अभी आप जैसे देख रहे हो ये यहाँ का स्पीड देखो। अभी हम यहाँ पे अभी फ़िलहाल दोपहर है, लेकिन इवनिंग एंड ऑल में कितना ट्रैफिक होता होगा आप सोचिए। तो तब कितना आपका टाइम सेव होगा। अरे that is a basic problem in Mumbai कि ये most of the taxi वालाज ना they don't have manners और basic civic sense। अभी सबसे worst problem उनमें क्या है पता है? उन लोग indicators नहीं देते when they're taking a right or a left। Anyways, keeping that aside, अभी ये देखिए ये और एक जोन। This is crazy man, seriously। यहाँ पे आके ना एक अलग ही फीलिंग आती है। ऐसे लग रहा था कि इम्पॉसिबल है यहाँ पे बनाना, बट दे हैव डन एन एब्सोल्युटली क्रेजी जॉब ओवर हियर। वो देखो वहाँ पे केले बेच रहा है वो। दुकान की डिस्टेंस देखो ये जोन से।